हेलो दोस्तों, कैसे आप? मैं एसके राइडर न्यू वीडियो के साथ। तो चलो दोस्तों, आज मैं मॉर्निंग में जा नहीं पाया था, तो मैंने सोचा चलो कोई नहीं, अब आफ्टरनून मतलब मैं 12-1 बजे से सोच रहा हूँ और कुछ काम को करते ये टाइम आ गया है। तो मैंने सोचा कि क्योंकि वीडियो तो मैं शूट करता ही हूँ, डेली करनी है मेरे को, ऐसे आप लोगों का प्यार है, तो मैंने सोचा आज एक छोटी राइड करते हैं फिर से। और अभी एक भाई को बुलाया है, वो अभिषेक भाई, तो आगे मिलेगा वो। अब यहाँ से हम निकलते हैं उसके पास, अक्षरधाम के पास। अभी हमने शास्त्री पार्क पार करके ओ माय गॉड, शास्त्री पार्क करके ये कौन सा आ गया, गांधीनगर हम पार कर रहे हैं। और यहाँ पे हो रहा है रश बहुत ज़्यादा और दिक्कत हो जाएगी, वो भाई वेट करेगा फिर से। तो बाकी दोस्तों हम निकलते हैं रश के बाद, थोड़ा सा निकालने के। ओह माय गॉड, रश बहुत ज़्यादा है मुझे लग रहा है। ओ भाई, अभी शूट हो जाता बढ़िया वाला। कहाँ भाई, अभी तो बॉडी होने तो कोई भिड़ता नहीं है। चलो चलते हैं आगे। आप कमजोर बंदे को देख के भिड़ने लगते हैं, आप आगे बढ़ो भाई, हमारे साथ बॉडी गार्ड है। हाँ भैया, ब्लॉग बनाते हैं। इनका एक्स राइडर, मेरा अभिषेक राइडर। देखो ये लिखा एकदम भाई ने फुल कोशिश। चलो चलते हैं आगे, फुल शाइन मारी तुम्हारी। और आप कह रहे थे भाई और आने वाले, वो नहीं आए हैं? आप कह रहे थे भाई और आने वाले, नहीं वो नहीं आए, वो रिठाला पहुँच गया, रिठाला। चलो तो चलो दोस्तों चलते हैं। एक भाई के साथ बहुत टाइम हो गया था, भाई के साथ राइड कर पाए। तो दोस्तों नोएडा वाले पे ना मज़ा आता है। अब हम आगे से यू टर्न मारना है और फिर चलते हैं। तो दोस्तों हमने ब्लॉग तो नहीं, हवा इतनी बढ़िया वाली मिली है, बहुत ज़्यादा।